नमस्कार दोस्तों, ये देखिए फिरोजशाहबाद अर्थ फार्नेस का सेकेंडरी साइड का कनेक्शन जो मैंने आपको वीडियो बनाकर दिखाया था, आज मैं विजुअली दिखा रहा हूँ आप लोगों को। दोस्तों ये देखिए सिंगल फेज ट्रांसफार्मर, ये सेकेंडरी साइड का राइजर आप देख रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर 6 राइजर है। ओके दोस्तों, 6 राइजर है। 3 फेज ट्रांसफार्मर ये नहीं है, सिंगल फेज ट्रांसफार्मर। होता है ना दोस्तों, इसलिए कॉपर प्रिंसिपल देकर कॉन्टेक्ट किया कनेक्शन। ये बिजली आप देखिए दोस्तों, ये इलेक्ट्रोड पे जाकर कनेक्शन हो गई है। ओके, आप देख सकते हैं वाई फेज देखिए, रेड और वाई फेज देखिए। ये देखिए ट्रांसफार्मर है, सिंगल फेज की ट्रांसफार्मर है ये दोस्तों, ठीक है। ठीक, ब्लू फेज ट्रांसफार्मर देखिए, ब्लू फेज ट्रांसफार्मर का राइजर साइड देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा अंधकार है। देखिए राइजर साइड आप देख सकते हैं दोस्तों। ओके, ठीक ब्लू फेज के राइजर के आउटपुट में देखिए कॉपर पाइप से निकलकर फिक्सेबल होते हुए या इलेक्ट्रोड में जाकर कनेक्शन देखिए फिक्सेबल होते हुए, देखिए यहाँ से निकलकर, ठीक है, राइजर से निकलकर कॉपर पाइप होते हुए बीच में इंसुलेशन देते हुए, फिक्सेबल देते हुए ये इलेक्ट्रोड में जाकर कनेक्शन हो गया है। तीनों इलेक्ट्रोड मिलाकर के कनेक्शन क्या है दोस्तों, डेल्टा कनेक्शन है, जैसे कि मैंने कनेक्शन करके पिछले क्लासेस में आपको बताया था। आज देखिए विजुअली मैंने आपको सामने ये वीडियो रखा हूँ ताकि आपको ये वीडियो देखकर आप ज़्यादा समझ में आए। ओके दोस्तों, देखिए ये राइजर है, हमारा राइजर साइड है, 6 राइजर है, मतलब 3 ट्रांसफार्मर मिलाकर 18 राइजर हुआ। ओके, ये सिंगल फेज की ट्रांसफार्मर है, 6 एम्पियर कर 3 ट्रांसफार्मर है दोस्तों। ओके, ये ट्रांसफार्मर का जो आप देख रहे हैं ये हीट एक्सचेंजर पार्ट, ये जो पाइप देख रहे हैं नीचे में जो बड़ा बड़ा है, ये हीट एक्सचेंजर है, ऊपर में कंजर्वर टैंक है। ओके, उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो देखकर आपको काफ़ी समझ में आया होगा। जो बंदे इंडस्ट्रियल में काम करते हैं फिरोजशाहबाद फार्नेस में, उसके लिए तो और अच्छा ही है, और जो नहीं करते हैं उसको भी आज ये विजुअली इस वीडियो के द्वारा आप देख सकते हैं दोस्तों। ओके, ये रनिंग है, तब ये फार्नेस रनिंग है बोलकर मैंने और ठीक वीडियो नहीं बनाया, जस्ट ऊपर से वीडियो लेकर आपके सामने रखा हूँ ताकि